हेलो गाइस, आप लोगों का स्वागत है आर के टीवी में। जैसा कि जेठालाल लेकर आया है 30,000 के पटाखे। अब जेठालाल की बात को कोई मानने को तैयार नहीं है और सबसे ज़्यादा मस्ती अय्यर और भिड़े को चढ़ी हुई है और बोलते हैं कि यह पटाखे नहीं फूटे तो उसका जिम्मेदार कौन। तो जेठालाल कहता है कि यह पटाखे नहीं फूटे तो मैं 1 लाख रुपए दूंगा। तो सभी लोग चकित हो जाते हैं। तो यह पटाखे फूटेंगे या नहीं, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना और हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना।